أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان گرامی قدر، ہم رہنوردان وادی فرقان کا آپلہ شوق جو آج سے 7 سال قبل دل ملا کے تاروں کی سکوت افلا شبنمی چھاؤں میں جانب منزل روانہ ہوا تھا، قندیل آسمانی کی بصیرت افروز و جہاں تاب روشنی میں زمزمہ سنج و نغمہ بار جذب و قید کی منزلیں طے کرتا، آج 1965 کے آخری دن اس مقام تک آ پہنچا ہے جہاں سے چراغ منظر روشنی کے جگمگاتے مینار کی طرح سامنے نظر آ رہا ہے. ہمارا یہ کاروان شوق قرآن کریم کی جوئے روان کے ساتھ ساتھ چلا آ رہا تھا. وہ جوئے روان جو آنسوئے اخلاق سے باران کی چوٹیوں پر جلوہ دار اور گہر ریز ہوئی، اور وہاں سے دامن ارض کی وسعتوں پر ہر چہار سو پھیل گئی. یہ مست خرام جوئے بار دشت و صحرا نے زمین سالیہ کو لاڑا زاروں میں تبدیل کرتی، اور خطو خاشات کو اپنی موج میں لپیٹ میں بہا کر آگے بڑھتی چلی گئی. گاہ اپنی سکوت افزا روانیوں سے دلوں کے سبزہ نازمیدہ کا منہ چومتی ہے، پلیب کی جھکی ہوئی شاخوں کو آئینہ دکھاتی، اور گاہ سات بر جہاں تغیانیوں سے بڑے بڑے سرکش فلاور درختوں کے جڑ سے اچھیرتی، این و آن سے بے نیاز ماحول سے مستغنی گرد و پیش سے غیر متاثر اپنی ذات میں مست جانب منزل بڑھتی گئی. اس نور کی لذی کے ساتھ ساتھ چلتا ہوا ہمارا یہ کاروان آج اس مقام تک آ پہنچا ہے جہاں آخری منزل تک پہنچنے میں صرف 4-5 قدم کا فاصلہ رہ گیا ہے. اس زندگی بخش سفر کی تکمیل کی ہنگامہ خیز مسرت اور اس حسین و جمیل منزل کے حصول کی مسرت انگیز کیفیت میں میرے دل میں آج وفور جذبات کا ایسا تلاطم برپا کر رکھا ہے کہ الفاظ میرے حلق سے باہر نہیں آتے. لیکن مجھے آگے بڑھنا چاہیے کہ یہ 4 قدم آج ہم طے کر کے منزل پر پہنچ کر ہی دم لیں. اس لیے اب آج کا درس سورہ النصر سے شروع ہوتا ہے، 30ویں پارے کی 110ویں سورت. حق کو باطل کی وہ کشمکش جس کی داستان قرآن کریم کے ہر ورق سے مسلسل چلی آ رہی تھی،
उसका आखिरी अल्टीमेटम ख्वाब का सूरत अल काफिरून में दे दिया गया, जहां कह दिया गया कि अब इसके बाद तुम्हारा और हमारा कोई ताल्लुक बाकी नहीं रहेगा। लकुम दीनकुम वलिया दीन, तुम्हारी रविश के नतायज अब तुम्हारे सामने आकर रहेंगे, मेरे प्रोग्राम के नतायज मेरे सामने आ जाएंगे। मेरा ये ऐलान था इस बात का कि वो खेती जो इससे इतना अरसा पेश तक बोई गई थी, जिसकी तुखम रेजी 23 साल पहले से की गई थी, उसके बराबर होने का वक्त आ गया है। और दूसरी तरफ तुम्हारी वो तबाहियाँ जो गैर महसूस तौर पर अंदर ही अंदर आगे बढ़ती हुई चली जा रही थी, उनके लिए भी वो वक्त आ गया है कि अपनी आखिरी 16 समानियों को तुम्हारे मताए हयात को खाकिस्तर बना के रख दे। फैसला की घड़ी आ पहुंची है। सूरह अल-काफिरून इस मतलब का एक अल्टीमेटम था, ये आखिरी ऐलान था। और इस आखिरी ऐलान के बाद अब इधर ये कहा जा रहा है कि इज़ा जाअ नसरुल्लाहि वल फतहु, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ذرا سوچیے وہ کسان جو سیوا پیش کر یا ناوا پیش کر جس نے اتنی محنت سے اپنی زمین کو سنوارا اس نے تخم ریزی کی پھر اس کی مسلسل محنت اور مشقت کا یہ عالم کہ ہر صبح درانتی اور رسی لیے کھیت میں چلا جاتا تھا، سارا دن اس کھیت میں کام کرتا تھا، شام کو اسی طرح خالی ہاتھ واپس آ جاتا تھا، ایک دن نہیں، دو دن نہیں، ایک ماہ نہیں، دو ماہ نہیں، اور اس میں تو ایک سال نہیں، دو سال نہیں، زندگی کا اتنا لمبا مسلسل حصہ۔ اس میں آپ نے دیکھا ہوگا بعض مقامات ایسے بھی آئے تھے جہاں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ بارے الہ کیا میری زندگی اس قدر تازی میں گزر جائے گی، اور میں اپنی محنت کے ثمروں کو اپنے سامنے نہیں دیکھ سکوں گا۔ وہاں یہ کہا گیا کہ فطرت کے قوانین اٹل ہوتے ہیں، وہ کسی کی جذبات کی رعایت نہیں کرتے، وہ محنت کا عرصہ جو قوانین نے متعین کر رکھا ہے کسی کی خاطر، اس میں تفتیش نہیں کی جا سکتی۔ تمہارا کام محنت کیے جانا ہے، یہ فصل کب پکے گی اس کا فیصلہ ہمارے قوانین بھی کریں گے۔ علیک البلاغ وعلینا الحساب، لیکن اتنی بڑی خوش بختی سے اس داعی انقلاب صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ آپ کی حیات طیبہ ہی میں فصل یہ پک گئی، اور اس اعلان عظیم کے بعد کہا گیا کہ ہاں لوگ وقت آ گیا۔ لیکن یہ جو آخری وقت آیا ہے، اس نظام نے یہ بھی ایک عجیب و غریب کیفیت اپنے سامنے رکھا ہے۔ دنیا کے ہر پروگرام میں جب کامیابی کی گھڑی آ جاتی ہے تو پروگرام ختم ہو جاتا ہے، جب فصل پک جاتی ہے اور اس کے بعد اناج گھر میں لے آتے ہیں تو فصل کی یہ مدت ختم ہو جاتی ہے۔
इसके बाद कुछ और करना बाकी नहीं रहता। लेकिन यहाँ तो सूरत ही कुछ और है, यहाँ तो जिंदगी जुए रवान को रवान का हजबूत हयात तो मुसलसल कद्दो कागज का नाम है। इसमें तो कोई मकाम भी ऐसा नहीं आता जिसे आप आखिरी मकाम कह सकें। इस जिंदगी में तो एक तरफ पुराने करीम की रूह से तो जन्नत भी इंसान के सिलसिला इर्तका की आखिरी मंजिल नहीं है, वो भी रास्ते में सिर्फ सुस्ताने का मकाम है। हकीकत ये है इकबाल के अल्फाज में कि हयात गांव के सफर के सिवा कुछ और नहीं, बल्कि पहला मिसरा भी कि हर एक मकाम से आगे मकाम है तेरा, हयात गांव के सफर के सिवा कुछ और नहीं। जिस मकाम पर दुनिया के आम अंदाजे और आइन के मुताबिक इस प्रोग्राम को खत्म हो जाना चाहिए था, यहाँ से जो नजर आता है कि वहाँ से एक नया प्रोग्राम शुरू हो रहा है। दो लफ्ज इसमें आए हैं, इज़ा जाअ नसरुल्लाह, जब खुदा की नसरत ताईद आ पहुंची। तो हमारे जन्मों में तो ये है ना कि यूं ही गायब तौर पर खुदा की तरफ से कोई मदद आया करती है, वो फरिश्ते आया करते हैं, वो तलवारें चलाया करते हैं, वो तीर चलाया करते हैं। पुराने जमाने में फरिश्ते कहते थे, आज के इस दौर में हमने कह दिया कि वो सबक पगड़ियों वाले, सफेद खम्मामों वाले, तराहनों वाले, वो आज के दुश्मन के बमों को राजी दरिया के अंदर बहा दिया करते हैं। हमारे जहनों में तो नफरत का यही तसव्वुर है ना। कुछ इस किस्म की चीज जिसमें इंसान की अपनी काबिश का दखल न हो। लेकिन अजीजा ने मन कुरान का तो एक लफ्ज हकीकत को सामने ले आता है और हमारे बातों तसव्वुरात की तरदीद कर जाता है। बात कही है जाअ नसरुल्लाह, नसर के माने हमने तो नुसरत ही की है, नुसरत के माने हमने मदद की है, मदद के मुतल्लिक तसव्वुर ये पैदा किया कि वो कुछ वायदाना तौर पर होती है। ये तो अरबी जुबान है, ये तो कुरान का इंतखाब है। आपको मालूम है कि ये नसरत के माने होते क्या है? जिसके माने होते हैं भरपूर बारिश का बरसना। बारिश खुदा के कवानीन के मुताबिक बरसती है, लेकिन ये उसी को फायदा दे सकती है जिसने अपनी मेहनत से अपनी जमीन को उसके लिए संवारा हो, जिसने अपनी जमीन को खेती के लिए तैयारी नहीं किया, बारिश उसे कुछ फायदा नहीं दे सकती। बारिश से कुछ हासिल करने के लिए जरूरी है कि बारिश और जमीन के दरमियान के साथ एक रास्ता कायम किया जाए। वो आए, ये उसे अपने सीने में समो दे, फिर उसके मुताबिक किसान मेहनत करे, फिर वो फसल पकती है। बारिश तो इतना ही करती है। कभी ऐसा नहीं होता कि किसान ने जमीन न संवारी हो, वो घर में बैठा रहे, बारिश बरस जाए, वो फिर भी उठ के कुछ न करे और उसकी कोठियां दानों से भर जाए। कभी ऐसा नहीं होता। ये ठीक है कि बारिश के बगैर भी खेती नहीं उठती, लेकिन महज बारिश के हो जाने से खेती नहीं पक जाती, उसमें खुद भी कुछ करना होता है। लिहाजा खुद ये नसरुल्लाह कह के ये बता दिया कि ये क्या चीज है जो अब आ रही है। तुमने अपनी जमीन को तैयार किया, बड़ी मेहनत की, बीज डाला, ऐन वक्त के ऊपर बारिश हुई, बारिश के बाद फिर तुम इसका गोदों में लग गए और उसके बाद भी खेती पकती है।
سماجی اقدار اور انسان کی ذاتی محنت جب ان دونوں میں صحیح امتزاج ہو جاتا ہے تو پھر خوشگوار نتائج مرتب ہوتے ہیں. خالی اقدار سماجی یا قوانین خداون بھی جن کے ساتھ انسان کی محنت شامل نہ ہو آج خود کوئی نتیجہ پیدا نہیں کرتے. اور اسی طرح سے انسان کی اپنی محنت اگر وہ قوانین خداوندی کے ماتحت نہیں چلتی پھر بھی وہ بادل ہو جاتی ہے. کسی کو قرآن نے کہا ہے الائے کا حوے کا کام آنے ہو. لیکن جب یہ دونوں چیزیں اکٹھی ہو جاتی ہیں قانون خداوندی کے مطابق انسان کی صحیح و کاوش پھر سے ہی نتائج مرتب ہوتے ہیں. اس لیے جسے خدا کی نصرت یا تائید یا مدد کہا جاتا ہے اس سے تو ایک مثال سے اور ایک لفظ سے بات واضح کر دی قرآن کریم نے. اذا جاء نصر اللہ اور اس کے بعد ہے الفتح. ہمارے ہاں تو فتح کا بھی معنی فتح لیا جاتا ہے, ترجمہ اس کا وکٹری کیا جاتا ہے, معنی لیے جاتے ہیں کہ دشمن کے ساتھ جنگ ہوئی اور اس کے بعد ہمیں فتح حاصل ہو گئی. تو گویا یہ ایک آخری کڑی ہوتی ہے اس جدو جو ہوتی فتح حاصل کر لینا, اس کے بعد تو کچھ ہے باقی نہیں رہتا. لیکن یہ تو فتح کا ہمارا تصور ہے, نہ عربی زبان کا تصور ہے نہ قرآن کریم کے انتخاب کا تصور ہے. عزیزان ایمان جیسا کہ میں گزشتہ 9 برس میں کہتا چلا آ رہا ہوں عربی زبان کے یہ الفاظ قرآن کا یہ انتخاب اگر ان کے معنی کو متعین کر لیا جائے قرآن کے سارے مطالب واضح ہو جاتے ہیں. فتح کو اردو میں نہ لیجیے, اس کا انگریزی ترجمہ بھی غلط ہے جو ہمارے یہاں ترجموں میں قرآن کریم میں ہوا ہے. کہا کیا ہے قرآن نے, میں نے ابھی کہا تھا کہ یہ تو وہ پروگرام ہے کہ جس کا سلسلہ غیر منتقل ہے, مسلسل آگے چلتا ہے. ایسا کہ معنی ہوتے ہیں وہ دروازے جو اس سے بند تھے وہ کھل گئے, اب آگے بڑھو. اتنے عرصوں تک تھا یہ کہ یہ جو کشمکش میں یہ کاروان چوک اپنی منازل طے کرتا ہوا آگے جانا چاہتا تھا, راستے میں منگانے آپ دوسرے نے اس کے فاٹک بند کر رکھے تھے. اب ہوا صرف یہ ہے کہ تمہاری اتنی مسلسل رکاوٹ سے جو قوانین خداوندی کے مطابق کی گئی ہے اس سے یہ دروازے کھل گئے ہیں. تو آپ جانتے ہیں کہ دروازے کے کھلنے سے آخری منزل تو نہیں ہوتی, اس کے بعد تو ایک نیا سفر در طے ہوتا ہے, اس کے بعد تو ایک نیا راستہ سامنے آتا ہے. اور یہی چیز ہے جس کو قرآن نے سکھایا یہ کہ زندگی کا پروگرام کسی مکان پہ جا کے بھی اس کی آخری منزل نہیں آتی. کہ پتا تو کہتے ہی اسی چیز کو ہے, بڑھتے چلے جانا, مسلسل آگے بڑھتے چلے جانا. اس لیے یہ کہا ہے کہ نصرت خداوندی سے یہ جو قوانین خداوندی کے ساتھ تمہاری محنتیں ہم آہنگ ہوئی اس سے ہوا اتنا ہی ہے کہ یہ جو پہلے دروازے بند تھے تمہارے راستوں میں دروازے کھل گئے ہیں, چلو آگے بڑھو. آپ اس دروازے کھلے سے خدا دروازے کے کھل جانے سے ہوا کیا, رائے تن نا کا جب خدون سی بھی مل رہا ہے افواجا, دروازہ کھلا اور تم نے دیکھا کہ قول دار قول لوگ اب اس نظام خداوندی کے اندر داخل ہو رہے ہیں. خود لفظ فوج میں کثرت بھی ہوتی ہے اور تیزی بھی ہوتی ہے, ہجوم کر کے لوگوں کا تیزی سے اندر آیا, دروازے کھلنے سے یہ ہوا ہے. اس سے بیشتر معالیات کی وجہ سے کیا کیفیت تھی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 13 سالہ مکہ کی زندگی کی رد و کاوش, اس طرح عظیم تھا یہ انقلاب. خدا کا آخری نبی کے جس کے بعد کسی اور نے آنا نہیں,
23 साल सारी नबूवत की जिंदगी, उसमें 13 साल के अरसे का महाजन वही था ना जो 312 की तादाद में बदर के मैदान में आ गया था। बुनियादी इरादे शुमार के एतबार से देखिए तो बड़ी ही सुस्त रफ्तार कामयाबी, इसलिए कि रास्ते में बड़े बड़े दरवाजे बंद खुले हुए नहीं थे। आज इस गद्दो काविज के बाद वो दरवाजे जो चौकट खुले हैं तो वराहे तन्ना का जब खुलू रसी ही मिलना है अखवा जाओ। अब तू देखेगा कि निजाम खुदाबंदी में किस तरह लोग जोक दर जोक दाखिल होते, ये कौन सी चीज थी जिसकी वजह से लोग और फौज दर फौज इसमें दाखिल होने शुरू हो गए, ये सोचने की चीज है। हमारे यहां जोर दिया जाता है इस्लाम की तबलीग करनी चाहिए, दुनिया के फला हिस्से में इतने लाख मुसलमान ईसाई हो गए, फला जगह इतने गैर मुस्लिम हिंदू बन गए, और ये सारी चीजें और उसके खिलाफ फिर ये किताब तबलीग करनी चाहिए। ठीक है, तबलीग करनी चाहिए, जबानी तबलीग से कुछ काम नहीं दे सकती बरादरान अजीज। इसका मुझे जाती तजुर्बा है और मैंने इससे पहले भी शायद कई दफा दोहराया, मगरब के अच्छे अच्छे मुफक्किर अक्सर मुझसे मिलने के लिए आते हैं। मैंने जब भी उनके सामने कुरान का इस्लाम पेश किया, मैंने देखा ये कि थोड़े से वक्त में वो इससे मुतमिन हो गए और उन्होंने कहा कि ये चीज जो है सामने आनी चाहिए, लेकिन उसके बाद उन्होंने एक एतराज हमेशा किया और वो एतराज था कि जिस तरह से मोर अपने पांव देख के फर्श फेंक लेता है ये कैफियत पैदा हो गई। उन्होंने हमेशा ये कहा कि कुरान की तालीम अगर ये है तो कुरान के मानने वाले कौम की दुनिया में हालत भी क्यों है। तालीम तो ये बताती है कि वह अंतमुल आराम मोमने वाला है हर वादा कर, ये अकवान आलम में सबसे बुलंद तरीन मकाम के ऊपर ये काम होगी। तालीम तो इसकी ये कह रही है और इस कौम की हालत ये है कि ये पस्त तरीन जलील तरीन दर्जे के ऊपर है दुनिया की अकवाम में। हमेशा उन्होंने ये कहा कि अगर इसके अंदर ये सलाहियत है इस पैगाम और इस निजाम में तो फिर इस कौम की हालत ये क्यों है। अच्छे से अच्छे मुफक्किर भी जो मुतमिन हो जाएंगे नजरी तौर पर आज की इस तारीम से, वो आज की कौम में दाखिल होना कभी पसंद नहीं करेंगे। उन्हें मालूम है इसके बाद हमारा भी ऐसे यही होगा जो इनका हो रहा है, वो क्यों आएंगे आज के इस दिन में। यहाँ कहा जो गया है कि इसके बाद तू देखेगा कि किस तरह फौज दर फौज लोग इसके अंदर आते हैं, ये कैसे आए थे। वो निजाम कायम हो गया था जिस निजाम के दरखंदा नताज ने ये बता दिया था कि देखिए किस तरह से एक ऊँट चराने वाली खजूरों की गुठलियों पर गुजारा करने वाली कौन कैसर और किसरा की तहजीबों की मालिक बन गई है, जब ये करके दिखा दिया जब खुलू नफी दी मिल रहा है अफवाजा, उसके बाद तो फाटक खुल जाते हैं, उसके बाद किसी तबलीग की जरूरत ही नहीं रहती, किसी दलील की जरूरत नहीं रहती। आफ्ताब आमद दलील आफ्ताब, निजाम के मासूस दरखंदा मरी लताएं सारी दुनिया के लिए वजह का शिशु जाजियत हो जाते हैं, दुनिया छिटके उसकी तरफ आ जाती है। और अगर नतायज ये कुछ नहीं बता रहे, आप लाख जुबानी कहिए कि मेरे पास एक तीर है देखिए वो क्या से क्या कर देती है,
अगर उसके नतायज ये नहीं बता रहे हैं तो कोई शख्स आपकी बातों में नहीं आएगा। ये जो आज आपकी हालत है कि दुनिया की इस कदर गैर मुस्लिम अकवाम रोज ये हमसे लाते हैं कि इतने ईसाई हो गए और इतने हिंदू हो गए, उसकी वजह ये है वो कौन सी कशिश झगड़ है आपके अंदर कि कोई आपकी तरफ खींच के आए। ये जो कुछ हुआ था इतने अरसे में वो ये था कि ये निजाम कायम हुआ, वो निजाम के जिसके मरकजी इज्तिमा यानी हाजी के लिए कहा ये गया कि सारी दुनिया के लोगों को आवाज दे दो कि आओ यहाँ कहे के लिए ले जा शहदू मनाते या नहुम, ताकि वो अपनी आंखों से देखें कि ये निजाम उनकी मनफत के लिए क्या कुछ कर रहा है। जब कोई आगे देखेगा कि कल इस कौम की ये हालत थी और आज वो इस कदर सरफराजियों और सरबुलंदियों के मकाम बुलंद पे पहुंच गई, जब वो ये देखेगा कि अपने ही लिए नहीं ये तो नौ इंसानी के लिए इस कदर मनफत में काम कर रहा है ये निजाम, तो कोई पागल ही फिर होगा कि जो इस निजाम के अंदर ना आए। आपको कुछ जुबान से कहने की जरूरत ही नहीं फिर तरह की, निजाम के दृष्टन में नतायज खुद लोगों को खेच लेते हैं अपनी तरफ। जब खुद नसी दीन है अफवाजा खुदा की नफरत आ गई, फतेह हासिल हो गई, इसके बाद तो आप देखेंगे ना कि दुनिया की हर कौम में आगे ये होगा कि आप बाजे बजाओ जलते करो जश्न होने चाहिए। रावी ऐश लिखता है मौज हो गई और फतेह हासिल हो गई, फतेह के बाद तो आप समझते हैं कि किस कदर ये जश्न होते हैं, फिर उसके बाद तो कुछ करने की बात ही नहीं रहती। लेकिन यहाँ तो जैसा मैंने कहा ऐसा तो एक नई मंजिल का दरवाजा खुला है। कहा कि जब ये सूरत हो नुसरत खुदाबंदी भी आ जाए, ये फतेह भी हासिल हो जाए, दुनिया फौज दर फौज इस दीन के अंदर दाखिल होने शुरू हो जाए, तो फिर क्या करो? ऐश करो, बाजे बजाओ। एक इंकलाबी प्रोग्राम जो है वो ये कुछ नहीं करता। सुनिए अजीजा ने मन इस मकान से क्या करो जब ये कुछ हासिल हो जाए तो सब दे बेहम दे रख दे खुदा के इस निजाम को वजह हमद व सताइश बनाने के लिए पहले से ज्यादा सरगर्मियों में हो जाओ। उसको मैंने एक दो दस पहले भी ये कहा था कि ये तो इसकी वादियां ही अजीब है। मकसद इश्क का अंदाज निराला देखा, उसको छुट्टी लेने भी जिसने सबक याद किया, कैसे नुसरत हासिल हो रही है, इसके बाद कोई चार दिन भी रिक्रिएशन के नहीं मिल रहे। जब ये हो फसल दे, आप देखिए ये किस तरह से आई है इसको, फसल दे बेहम दे रख दे, तो इसके बाद इसे और वजह हमको सताइश बनाने के लिए ज्यादा तेजी से सरगर्मी अमल हो जा। और देखो पहली घाटियां भी कुछ कम खतरनाक नहीं थी, लेकिन कामयाबियों और कामरानियों के बाद जो घाटियां आया करती हैं वो भी बड़ी लंबे समय हुआ करती हैं। लिहाजा हर वक्त इन खतरनाक घाटियों से बचने के लिए तमाम हिफाजत तलब करते रहो। याद रखो अब इसको तुमने मेंटेन भी करना है, ये हासिल करना ही कोई बात नहीं थी, ये तो हुआ। इसके बाद अगली मंजिल आई,
ये जो फौजदार फौज अंदर आए हैं इनकी तालीम और तरबियत का इंतजाम करना होगा। इतनी बड़ी मम्लकत जो वसी हुई है, इस मम्लकत के लिए ये निजाम खुदाबंदी कि जिसकी मिसाल और नजीर दुनिया में कहीं और नहीं है, इसको मुतशक्किल तो तुमने किया है, इसके कयाम और इसके काम के लिए ज्यादा से ज्यादा कोशिश करनी पड़ेगी। और उसके साथ ही अब कामयाबियों के बाद नई किस्म की घाटियां आएंगी तबाहियों की। और आप जानते हैं जद्दोजहद और कोशिश के दौरान में इतनी खतरनाक घाटियां नहीं हुआ करती जितनी कामयाबियां हासिल होने के बाद आया करती हैं। कौमों की तबाहियां तो ज्यादा कामयाबियों के बाद हुई हैं। कश्मकश से जंग व जदल के जमाने में तो इतनी तबाहियों में नहीं आती कौम। उस वक्त तो अंदर एक जोश होता है, एक हरारत होती है, मंजिल की तरफ पहुंचने के लिए एक शौक होता है, उस हर घर में मन आता है कौम को। लेकिन मंजिल के तहत जाने के बाद जब वो अपने अनासर में इतने अनाज पैदा कर लेती है, वहां तो इंतजार होती है वह कब फिर हो। अब ज्यादा सामान्य हिफाजत का नुकसान अपने लिए मंजिल ये वो आ गई है। इन्नहू काना तव्वाबा, तू देखेगा कि अगर अब इस प्रोग्राम में ये हिस्सा तुमने शामिल कर लिया तो कादू ने खुदाबंदी पहले से भी ज्यादा तेजी और हरकत के साथ तुम्हारी तरफ लौट के आएगा। ये है तरीका इसका। नसर के खुदाबंदी कवानी में फितरत और कवानी में समाजी का नाम है, जिनको अखबार कहा जाता है। उसके साथ इंसानी जिद्दोजहद जो है उसको हम आहंग कीजिए ताकि फसल बार आदर हो। ये मासूस नतज जो निजाम के हैं इनकी वजह से इतनी कशिश पैदा तुम में हो जाएगी कि लोग फौजदार फौज अंदर आएंगे। जब ये अंदर आ जाए तो ये न समझो कि हमारा काम खत्म हो गया, प्रोग्राम की तकमील हो गई, अब तक हमारा काम शुरू हुआ है। अब इन्हें संभालने के लिए, इनकी तालीम और तरबियत के लिए, इस नए निजाम को ज्यादा मुस्तहकम करने के लिए पहले से भी ज्यादा मसरूफ है जिद्दोजहद हो जाओ और सामान हिफाजत तलब करते रहो। ये कुछ करते रहोगे तो कानून खुदाबंदी पहले से भी ज्यादा तेज दाम होकर तुम्हारी तरफ बढ़कर चला आएगा। इन्नहु काना तव्वाबा। देखा जीजा ने मन पता, नुसरत के बाद, कामयाबियों कामरानियों के बाद इस इनकलाबी जवाब के लिए क्या प्रोग्राम आ रहा है। ये पहले दी गई वार्निंग और इस वार्निंग के बाद कहा कि लो भाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तद्दत यदा अभी लाजेंगा तद, मामला खत्म हुआ। वो टूटे हाथ इनके जो मुखालफतों में इस कदर आगे बढ़ जाएंगे। किस तरह से हसीन वक्त है इसके अंदर अजीजा ने, टूट गए हाथ, आखिरी शिकस्त मिल गई, खत्म हो गया इन्हदाम हो गया इन सब का। इसमें अभी लहम कहा गया, कुरान करीम ने मुखालफीन में से सिर्फ एक का नाम लिया है, नाम भी नहीं लिया, कुनियत से ही उसको पुकारा है और वो है अभी लहम। सवालदार का होता है कि इन सब में से चुन के इसका क्यों नाम लिया या किसको क्यों पुकारा इस तरह। बड़ी अजीब चीज है और यहीं से ये बात नजर आती है कि निजाम खुदाबंदी की सबसे बड़ी मुखालफत किसकी तरफ से हुआ करती है। अभी लाहक कुनियत थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी चचा अब्दुल अज़ा इसका नाम था। लाहक कहते हैं शन अखेज आग, मिजाज में बड़ा इश्तियाल था। और अभी मैं अर्ज करूंगा कि ये कौन सा ग्रोह होता है कि जिसके मिजाज में इतना इश्तियाल होता है कि एक बात भी अगर उनके किसी नजरिए अकीदे के खिलाफ कहिए तो आप देखिए किस तरह से झाग आ जाती है।
बर्दाश्त ही नहीं कर सकते, टॉलरेंस खत्म नहीं होती, मुझे तो अब बताने की जरूरत ही नहीं रहेगी। सोना निशान भरे उठने वाला सुनने नहीं, दूसरे लठ लिए हुए हर वक्त फिर रहे हैं सर। क्या था ये अभीला? अभी तो मैंने सिर्फ यही कहा है, करीब करीब हजूर के वालिद का तो इंतकाल हो चुका था, उसके बाद ये कहता ही करीब करीब होते हैं, करीब करीब किराबतदार। पहली बात तो ये कर दी कि दरी राह फुला इब्ने फुला चीजें ने, लू का बेटा अगर साथ नहीं है तो वह सामने गर्क हो जाता है, लूत की बीवी साथ नहीं है, अगर लूत अलैहिस्सलाम की बीवी साथ नहीं है तो वो पीछे रह जाने वाले लोग होते हैं, इब्राहिम का बाप साथ नहीं देता है तो वो उसको छोड़ के चला जाता है, और मोहम्मद का हकीकी चचा सबसे ज्यादा मुखालिफ है, और सबसे से पहले उसी के नेता में कहा गया है कि खत्म हो गया वो। जहां करामत और रिश्तेदारी कुछ माने नहीं देते, सवारी कुछ पैदा नहीं हो, करीब करीब रिश्तेदार जो था उसकी बात के लिए, अब इसकी कैफियत जो थी सबसे ज्यादा मुखालिफ। पहली दावत जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने को सफा पे खड़े होकर आवाज दी थी मक्के वालों को और उनको बुलाया था और कहा था कि अगर मैं तुम्हें, आप पहाड़ की चोटी पे थे, ये नीचे आए टेलीफोन काट आउट, कहा कि अगर मैं तुम्हें ये कहूं कि पहाड़ के पीछे से एक फौज आ रही है जो तुम्हें तबाह करके रख देगी तो तुम इसे मानोगे? तुमने मजाक गुदान कहा कि क्यों नहीं मानेंगे, तुमने कभी आज तक झूठ बोला ही नहीं। भाई इंकलाब की पहली जिंदगी भी ऐसी होनी चाहिए, अभी जाने मान हमें तबाद है तुम। और इसमें दूसरी बात यह थी कि आप पहाड़ की चोटी से खड़े थे, ये दामने कोह में खड़े थे, वो ऐसी पोजीशन में थे कि जहां से वो पहाड़ की दूसरी सिमत भी देख सकते थे, इधर भी देख सकते थे, ये सिर्फ इसी तरफ देख सकते थे, उधर नहीं देख सकते। नबी के माने होते हैं मुकामे बुलंद पे खड़ा हुआ, वो इस दुनिया को भी देखता है, वो उस दुनिया को भी देखता है, इसलिए उसकी बात जो है सदाकत से मबनी होती है कि वो इन चीजों को अपनी आंखों से देखता है जो हमें इन इंसानों के सामने नहीं आई होती। जब वो इन तक पहुंचा देता है तो फिर ये दोनों व्यक्त हो जाते हैं। इससे बेहतर नदी की कैफियत यही होती है कि वो बुलंद मकान पे होता है। बहरहाल आपने ये कह के उनको कहा कि एक बहुत बड़ी आफत तुम पर आने वाली है जो तक तबाह कर देगी, तो सबसे पहले इसी चचा अबू लहब ने जो कहा, किसी ने जो कहा था कि तब बन जाता और तेरा सत्य नाथ महाजल्ला महाजल्ला, तूने ये कहने के लिए हमें जमा किया था, आपने पहले दफा इसमें से चला गया। उसके बाद सबसे ज्यादा सख्त मुखालफत इसकी तरफ से होती थी, ये क्यों होती थी? कुरैश ताजिर थे, वो तो आमतौर पर तजारत में लगे रहते थे, ये कहने का मुतवल्ली था यहां मजबूरी पेशवाइयत थी, उसे ये पता था कि ये निजाम ये आवाज जिसे ये लेकर उठा है सबसे पहले इसकी जिद आकर मजबी पेशवाइयत के ऊपर पड़ रही है। वो समझ गया था जो जब ये कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह तो इसके माने क्या है। अजीजा ने मन वो लोग जानते थे कि
کہ یہ کس قدر عظیم انقلاب کی دعوت ہے جو دی جا رہی ہے. جو ہی اس نے کہا تھا کہ لا الہ, کسے معلوم تھا؟ اب یہ سارے الہ جن کے نمائندے بن کر ہم دنیا کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں, وہ سب ختم کر کے رکھ دے گا یہ شخص. اور جب وہی نہ رہے تو پھر ہم کہہ رہیں گے, اس سے براہ راست بند پڑتی تھی اس چیز کی, کعبے کی تربیت چھن رہی تھی, اس کی پیشوائیت ختم ہو رہی تھی. اور یہ وجہ تھی کہ ان سب نے سب سے زیادہ یہ شخص جو مخالفت کرتا تھا. اور یہی چیز ہے عزیز الرحمان, اب 7 سال کے عرصے میں قرآن کریم نے جتنے انبیاء صاحب کا علیہ السلام کی داستان ہمارے سامنے آئی ہے, اس میں آپ دیکھیں گے کہ انبیاء کرام کی انقلابی دعوت کی مخالفت ہمیشہ مذہبی پیشوائیت کی طرف سے ہوئی. رانت اور مایا داری ان کی پشت پہ ہوتا تھا, لیکن وفر یہی ہوتے تھے درمیان, مخالفت یہی کرتے تھے, ماسک کو مشتعل یہی کر سکتے ہیں. قرآن کریم نے یہ ایک انتخاب کر کے ابو لہب کا یہ بتا دیا یہاں بھی کہ سب سے بڑی مخالفت کس کی طرف سے ہو رہی تھی, کون سی وہ جماعت تھی جس کا یہ نمائندہ تھا کہ جس کی قوت کے ٹوٹنے سے نظام قائم ہو سکتا ہے. جب تک یہ قوت نہیں ٹوٹتی عزیز الایمان, صحیح نظام خداوندی کبھی قائم نہیں ہو سکتا. نظام خداوندی کے راستے میں سب سے بڑا سنگ گرا, سب سے بڑی روک مذہبی پیشوائیت ہوتی ہے, یاد رکھیے. یہ بڑی آسانی سے فریب دے سکتی ہے, یہ اپنے ہیں اصطلاحات وغیرہ وہی استعمال کرتی ہے جو نظام خداوندی کی گنتی ہوتی ہیں, ان کے معنی اور ان کے تصورات کو ختم کیا ہوا ہوتا ہے انہوں نے. تو یہ بہت بڑا فریب ہے جو یہ عوام کو دے دیتے ہیں. یہ سب سے بڑی روک ہوتی ہے نظام خداوندی کی تشکیل میں, اس لیے یہ خاص طور پہ چن کے اس کا نام لیا کہ اس کی شکست در حقیقت نظام کی فتح ہے. اور پھر کیفیت یہ تھی ذاتی کریکٹر کی, اور وہ بھی اسی کی بات نہیں ہے, ہر جگہ یہ ہو رہا ہے. کعبے کا متولی تھا, کعبے میں جو چڑھاوا چڑھتا تھا اس میں جتنی کوئی قیمتی چیز آیا کرتی تھی, یہ ایک ہی متولی نہیں تھا بلکہ یہ پورے کے پورے متولی تھے, اور یہ ان متولیوں کا ہیڈ تھا. تو اس کی کیفیت یہ تھی کہ ایک دفعہ سونے کا ہرن چڑھاوا چڑھا, چوری کر کے لے گیا. یہ بھی کوئی نئی بات نہیں ہے, روز ہوتا ہے. ابھی پرسوں اخبار میں لکھنا ہوا تھا, یہ کہہ رہے تھے کہ محکمہ اعزاز نے جتنی جائیدادیں اپنی تحویل میں لی ہیں اس سے کہیں زیادہ جائیدادیں ایسی ہیں جو ابھی تک چھپی ہوئی ہیں. جو لوگ اس کے متعلق کچھ انفارمیشن دیں گے ان کو اتنا اتنا انعام دیا جائے گا. چراغ رکھا ہوتا ہے ایسا. پھر دو ہمتی, بے حیر تھی, بزدلی اور بے حمیت تھی, یہ کیفیت تھی. اور ہر وقت جو محنت کر کے نہیں کماتا ہے وہ بے حمیت اور بزدل ہوتا ہے. ہر جن کی شجاعت اور غیرت کی یہ کیفیت ہوا کرتی تھی کہ ایک چھوٹی سی چیز کے اوپر 100 سال تک وہ جنگ لڑا کرتے تھے. مرنے والا باپ بیٹوں کو وصیت کر جاتا تھا کہ فلاں سے بدلہ تم نے لینا ہے. اس معاملے میں عرب جاہلیت کا کیریکٹر یہ تھا, اس کی کیفیت یہ تھی کہ بدر کی جنگ میں جب قریش کے تمام سے باغ گئے خود لڑنے کے لیے, یہ اس جنگ میں نہیں گئے. دوسری چلو مول صاحب جو نہیں اسی طرح روپ لینے والے آئے, یہ پچھلی جنگ میں آپ کے یہاں جو ہوئی ان سے کہا گیا تھا تو سرکار ذرا فرنٹ پہ بھی جائیے, کہہ لگے میں اسی طرح روٹی میں اکثر ہونے آئے.
खुद नहीं किया उस जंग में। और उसके बाद सुनिए अजीजा ने मान बेहमियती नहीं, किस कदर जिंदगी थी। एक शख्स ने इसका कर्जा देना था, तो आपको तो मालूम है ना कि ये कर्जे में भी रुपया चलाते हैं। उसके गले पे उसने उठे रख दिया कि 9 रुपया, उसके पास नहीं था, तो इसने कहा तो जाओ फिर मेरी तरफ से जंगे बदर में जाके लगो। उसको मरने के लिए भेज दिया। आप देख रहे हैं कि एक लफ्ज़ से एक की तरफ इशारा करके कुरान क्या क्या चीजें सामने ला रहा है। लेकिन हुआ ये कि उस जंगे बदर के चंद ही दिनों के बाद ये खुद एक इन्फेक्टिव डिजीज के अंदर, एक मुकदी मर्ज के अंदर मुबतला हुआ और ये मर गया। अपने बेटों अपने भाइयों के साथ सलूक की ये तकलीफ थी कि वो इसको बचाने के लिए नहीं लेके गए। चंद हफ्ती मजदूर उन्होंने किराए के लिए और वो इसको उठा के खड़े उठा गए। ये जितने होते हैं आप देखिए तो उनकी औलाद उनके हाथों बड़ी लाना होती है। ये तमाम चीजें कुरान करीम ने एक लफ्ज के अंदर एक शख्स की तरफ इशारा करके चिंता के रख दी और कहा जल्दी भी अब खत्म हुआ मामला इनका। जिस बल बूटे के ऊपर ये सारा कुछ इन्होंने कर रखा था, अब वो ढह रहा है सामने से। बदली पेशवाइयों का नुमाइंदा खत्म हो गया, यानी ये चीज रास्ते से हट गई। अब ये खत्म हो गई, ये चीज बाकी नहीं रही। माँ अब न अन हो मालो हूँ वमा कसम, बड़ा माल जमा कर रखा था, उसके भरोसे के लिए कुछ करता था, बहुत कुछ कमाई कर रखी थी। ये और किस्म की कमाइयां भी इसके अंदर शामिल। जब ये तबाही का वक्त आया तो उनमें से कोई चीज भी इसको इससे बचा न सकी। अजीजा ने मान जितने भी इंकलाब आ देखिएगा कि ये माल भारत इनके हाथ की ये झूठे लगों की सन्नाई कि मनसे मर जा कभी किसी को बचा नहीं सकते। उस रेलवे ये चीजें उसको बता न सकू। फजस्ना नारन दा तलहन, खुद वो अभी लाहक था। बाहर देखोगे तुम कि अभी ये किस कदर शोला खेज आग की नजर हो जाता है। फिर ये अकेला ये नहीं करता। कुरान ने इसके साथ उसकी बीवी के मुकदमे भी कहा वम रहा तो हूं, ये इसकी बराबर की साथी थी इसके साथ, वो भी ये कुछ किया करती थी। और उसके लिए कहा है हम माल अटल खत्म, आम तर्जुमा तो है ईंधन को अपनी कमर पे लाद के लाने वाले। कुरान करीम ने जहां जनों पर जंग को बीवी बच्चों को वजह जीनत करार दिया है, वही ये भी चीज कही है कि याद रखो सबसे बड़ा कितना तुम्हारी जिंदगी में भी ये भी हो सकते। और दुगुन ने तुम भी कहा है, और ये तो हमने से किसका तजुर्बा नहीं कि अपनी जात तक तो इंसान हजार किस्म की टेम्पटेशन को रेजिस्ट कर लेता है। ये बीवी बच्चे जो है ये जब आते हैं तो आप देखिएगा कितनी बड़ी खराबी है। इंसान इनकी खातिर करने के लिए आमादा हो जाता है।
ये वो फिसलने की घाटी है जहाँ बड़े बड़े उलुल अज़्म भी आकर फिसल जाते हैं। औलाद और बीवी बच्चों की घाटी, उसको बराबर का शरीक किया है इसने। अब ये जो एकदम उठा के लाने वाली है, ये क्या चीज, ये भी पहले आ चुकी है लेकिन आखिरी सूरतों में तो मुझे सब कुछ दोहराना होगा, जैसे कुरान पहली तमाम चीजों को दोहराया चला जा रहा है। तो याद होगा कि मैंने ये बताया था कि अल्लामा इकबाल ने अपनी एक नज़्म लिखी है, बड़ी अजीब चीज है, कुरान के जहन्नम का सही तसव्वुर उसमें दे दिया है। उसमें उन्होंने कहा कि मैं आसमान पे गया, वहां मैंने सब कुछ देखा, जन्नत वन्नत की भी सैर की, वापसी पे ख्याल आया कि वो एक जहन्नम भी होता है, उसे भी मेरा झांकता चलू। तो वो जो गाइड था उससे कहा कि भाई मुझे जरा जहन्नम भी दिखा दो, वो ले गया। वहां जाके देखा कि एक बहुत बड़ा गढ़ा है और वो इतना ठंडा है कि फिसल रहे हैं। मैंने उसको कहा कि हमने तो सुना था कि इसमें बढ़ती है आग और ये इतना ठंडा है, तो वो आग कौन सी है? तो उसने कहा कि इसमें तो आग नहीं होती, हर आने वाला अपना इंधन खुद लाद के लाता है। जहन्नम की आग का ईंधन तो हम खुद अपनी पुष्ट से लाद के ले जाते हैं। अमानतन अतः जहन्नम के ईंधन को अपनी पीठ से उठा के फिरने वाली सी जीवे है हजल में मसल, बड़ी खूबसूरत चीज है। अरबी जुबान में उनक भी कहती है गर्दन को, लेकिन जो गर्दन सरफराजी की हो, जो अकड़ के चलने वाली हो, जिस गर्दन वाले को बड़ा नाज हो अपने शर्फ और मजद और इज्जत और सरफराजी पर, उसकी गर्दन को जीत कहा जाता है। कहा कि ये बड़ी शर्फ और इज्जत की हामिल गर्दन, जो अकड़ के उठा के चलने वाली, उसमें हबल में मसद, पंजाबी जी जिन्हें मुंजरी रसी कह देने में, आप देखते हैं कि इसमें जिल्लत का पहलू कितना है। खिलाड़ और गुलामी की जंजीर के इसमें जिल्लत का पहलू भी है। तो वहां वो दूध के खजूर के पत्थर की रस्सी, वो ऐसे ही जैसे मूंग की रस्सी बटी हुई होती है। कहा ये इतनी बड़ी गर्दन जो आज किसी के सामने झुकती नहीं, बड़ी सरफराजियों से उठी हुई है, इसकी कैफियत ये होगी कि जलील तरीन गुलामी की जंजीरों में जकड़े हुए ये होगी। ऐलान कर दिया कि लीजिए वो मामला खत्म हुआ, इनकी कुव्वत टूट गई, इनको आखिरी शिकस्त मिल गई। आप देख रहे हैं इस कश्मकश का अब जो जाहरी बाब हमारे सामने आता है, उसमें किस हक़ में यकीन से कहा जा रहा है कि इनको अब आखिरी हजीमत हो गई, अब ये सामने तुम्हारे आ नहीं सकते, और इसके बाद आगे अब आ रही है बिरादरान अजीज तीन आखिरी सूरतें, जिसमें यूं समझिए कि कुरान ने सारा कुछ इनमें उंधेल के रख दिया है। ये इतनी लंबी कश्मकश, उसके बाद ये इतने शानदार नतायज, इतनी बड़ी कुव्वतों की शिकस्त, इतनी कमजोर और बेमाया थी जमात की इतनी बड़ी कामयाबी हुई किस तरह,
इसकी पहले राग क्या, इसकी इल्लतुल इल्म क्या। हमारी निगाहें तो आम असबाब इल्म की तरफ जाएंगी। यूरोप के मुसल्लफीन को भी देखिए तो जब वो इस मकाम पे आते हैं तो वो ये गिनाते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पॉलिटिकल नक्शा इस किस्म का बनाया, स्ट्रेटेजी वॉर की इस किस्म की रखी। वो तमाम चीजें ये गिनाते हैं जिससे ये सब कुछ हुआ। कुरान यहाँ पहुंचने के बाद निगाहों का रुख हकीकत की तरफ फेर देता है। वो कहता है कि ये ठीक है, इन असबाब इल्म की जरूरत है, दुनिया आलम असबाब है, इनमें ये चीजें होनी चाहिए, लेकिन यही चीजें काफी नहीं है इसके लिए, बुनियाद एक और है। उस बुनियाद के ऊपर अगर ये तमाम असबाब इल्म और ये कोशिशें उठेंगी फिर इस किस्म के नतायज पैदा होंगे। अगर वो बुनियाद बातिल है, कमजोर है, तो ये असबाब इल्म वक्ती तौर पे तो कुछ कामयाबियां दे सकते हैं, लेकिन वो इस किस्म का नक्शा मुरतब नहीं कर सकते जैसा नक्शा ये निजाम अब मुरतब करेगा। वो बुनियाद कौन सी अजीजा ने मान। जब मैं ये बात कहूंगा तो जहन में आएगी नहीं जल्दी से बात, लेकिन हकीकत वही है। ये सारी चीज, ये सारा नुकता है वासिका, ये बुनियाद है अव्वल, ये इल्लतुल इल्म, खुदा पर ईमान। इसलिए कहा है कि बात समझ में नहीं आएगी कि हम में से कौन है जिसका दावा नहीं है कि खुदा पर उसका ईमान। 70 करोड़ मुसलमान काम उत्तम दुनिया के खुदा पर तो ये भी ईमान रखते हैं, और उसके अलावा दुनिया में चंद डायरियों को छोड़कर सारी दुनिया ही खुदा पर ईमान रखती है। तो ये बात फिर क्या हुई। खुदा पर ईमान ही एक ऐसी चीज है जिसको सही तौर पर समझ लिया जाए तो फिर इस्लाम समझ में आ जाता है, और उसी से मज़हब का तसव्वुर भी निखर कर सामने आ जाता है, और वहीं से ये भी पता चल जाता है कि दोनों अलग अलग किस तरह से ये हो गए। असल चीज खुदा पर ईमान नहीं है, असल चीज खुदा का तसव्वुर है, कॉन्सेप्ट है उसके मुतल्लिक। वो है क्या, वो किस किस्म का खुदा है जिसे हम मानते हैं। और अगर कोई पूछे अजीजा ने मन कि कुरान की तालीम का नुकता है मासिका क्या है, कहा जाएगा कि खुदा का सही तसव्वुर दिया है इसे। मजहब में खुदा का नाम होता है तसव्वुर सारा बदल दिया जाता है। कुरान इतना ही नहीं कहता कि खुदा को मानो, वो इन सब ईमान वालों से, ये जो खुदा को मानने वाले हैं, हत्ता के जो अहले किताब जो किताबों को भी मानते थे, रसूलों को भी मानते थे, उनके मुताल्लिक कुरान ने ये कहा कि फइन आमनू बिमिस्ले मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ। अगर ये खुदा पर इस तरह ईमान लाए जिस तरह तुम ईमान लाते हो तो फिर इनको ईमान वाला कहा जाएगा, फिर ये राह हदायत के ऊपर होंगे। यानी ये महज किसी का कह देना कि मैं खुदा को मानता हूं, ये कोई बात ही नहीं। सवाल ये है कि तुम किस किस्म के खुदा को मानते हो। एक खुदा मजहब के प्रसन्न वाला है जिसके यहाँ ना कोई कायदा, ना कोई कानून, ना कोई आईन, ना कोई दस्तूर,
अल्लाह बेपरवाह है बल्कि लापरवाह है सब। जो जी चाहे करता है, जो जी आए कहना हम कुछ कहना कहीं न कुछ कर देना है। कुछ मैं कहा करता हूँ महाज अल्लाह तो वो खास है एक महाराज ने म्यूजियम बना के रख दिया हुआ है। इसे फांसी दे दो, इसे गाँव बख दो, उनको शादी ने कहा हुआ है मिजाजे शाह कि उनकी कैफियत ये है कि कभी तो कोई गाड़ी दे दे उसको तो खरीद रख देते हैं, कभी उसको कोई सलाम करे तो उसी को चढ़ा देते हैं। मिजाजे शाह ने हुआ कहा है बादशाह का ये तो सब कहने को तो मजहब ने ये कहा था कि अब सुल्तान जिल्लुल्लाह अल अर्ज के बादशाह जमीन पर खुदा का साया होता है। हकीकत में इन्होंने खुदा को इस जमीन के बादशाह का साया बना के रख दिया हुआ। जिस किस्म का इनके यहाँ बादशाह था इन्होंने उस किस्म का खुदा बना दिया। जरा मैग्नीफाई कर वो हिंदुओं के यहाँ रावण के 10 सिर बनाया करते हैं। उनसे कहा कि साहब ये इसका, उन्होंने कहा कि साहब इसका जब कद 90 फुट का था तो फिर भी तो 10 कम अज कम होने चाहिए, सारी के 4 हाथ होते हैं। कि साहब इसने तो कतले आम करना है, एक हाथ से तो कतले आम इतना हो नहीं सकता, 4 हाथ होते हैं ना, ये क्या चीज है। इंसानी जहन ने इस दुनिया के अंदर इंसान जिस किस्म के देखे, जब उस किस्म का खुदा बनाना चाह उसको इनसे जरा बड़ा बना के दिखा दिया। मतलब करते ये है कि उसके सामने इंसान होता है, उस इंसान इंसान को जरा मैग्नीफाई करते हैं, बहुत बड़ा सा बना देते हैं। ऊपर तख्त हुकूमत पे वो बैठा हुआ है, यहाँ भी तख्त बैठा हुआ होता है बात, उसके इर्द गिर्द अमीर वजीर नशीर सारे के सारे बैठे हुए हैं, बाहर दूर तक हाजिर व दरबान है, कोई उस तक बराह रास्त पहुंच नहीं सकता, वसीले ढूंढने पड़ते हैं वहां तक आने के लिए। फिर ये जो उसके करीबी होते हैं मुकर्रबीन जिनको वो कहते हैं, उसकी सिफारिशें करवानी पड़ती, ये उनकी अर्जियों जाके पेश करते हैं, इन्हें नजराना देना पड़ता है, उसके हजूर में फकीदे गुजारने पड़ते हैं। आप देख रहे हो कि बैन ही नक्शा जिसका यहाँ एक मुख्तलिफ शहनशाहियत का था, ये तकद्दुर था जो खुदा का दे दिया गया। उस तकद्दुर के मतलब इंसान की कैफियत जैसे डिक्टेटर मुस्तबिद के सामने रहा की कैफियत होती है, हर वक्त डर से काम से हम से जो बात हो जाए तो देखिए कि वो मिजाज किस वो क्या चाहते हैं। अगर शाह रोजरा गोयब शरद थी विवाहित गुप्त हिम्मत ना हो गर्मी शादी कहता है, अगर बादशाह दिन को चाहे रात है तो कहिए सरकार जैसे चांद निकला हुआ है सितारे चमक रहे हैं सुबह अल्लाह। ये है वो खुदा जिसको मानने थे अहले मजहब लोगों से खुदा फरक करना, कितनी दूर चला गया इंसान और कितना जलील तरीन मकाम खुद इंसान का रह गया इस खुदा के मानने में। और एक दीन का खुदा है जिसकी अजमतों की कैफियत ये है, तो वो कहता ये है कि ये ठीक है कि हमारी बड़ी कुव्वत है, उस कुव्वत के लिए उस कुव्वत के इजहार के लिए हमने कुछ कवानीन मुरत्तब कर दिए, ये सारी कायनात उन कवानीन के ताबे चलती है और हम कादर मुतलिक होने के बावजूद हमने अपने आप पर इतनी पाबंदी आज कर ली है कि अब हम भी इन कवानीन के खिलाफ कभी नहीं करते। उसके मुकाबले में इंसान वो तो मजबूर है खुद अपने ऊपर ये मजबूरी की एक कैद डाल के कि हम इसके खिलाफ नहीं करते, और इंसान की कैफियत ये
امن شاہ فل یوم امن شاہ فل یقر، تم میں سے جس سے جی چاہے اس کو اختیار کرو، جس کا جی چاہے اس کی خلاف ورزی کرو. اسے اختیار دیا ہوا ہے اس کی خلاف ورزی کرنے کا بھی، اپنے اوپر اتنی بڑی پابندی عائد کی ہوئی ہے کہ ہم اس کے خلاف نہیں کریں گے. دیکھ رہے ہیں خدا کیا ہے، یہ اس قدر امن ہوتا ہے اس معاشرے کے اندر جہاں ہر فرد کو یہ معلوم ہو کہ یہاں ہر بات قانون کے مطابق ہو، نہ کسی کی سفارش چلے گی، نہ یہاں رشوت چلے گی، نہ نگرانے ہوں گے، نہ کفایت سے ہم اس کا دل بوک سکیں گے، سوال ہی نہیں ہے. ہر شے قاعدے اور قانون کے مطابق ہوتی چلی جائے. خدا کا یہ تصور. پھر اپرادھی کی نہیں، اقوام کا عروج و زوال اور موت و زندگی بھی انہی قوانین کے ساتھ وابستہ. جو قوم ان کے مطابق یہ کچھ کرے گی، سربلندی حاصل کر لے گی. جو اس کی خلاف ورزی کرے گی اس کو زوال آ جائے گا. دنیا کی کوئی طاقت کسی ایسی قوم کو بچا نہیں سکتی تباہی سے جو ان قوانین کی خلاف ورزی کرے. خدا کا تصور اور آگے بڑھی. خدا اور انسان کا تصور. انسان بھی حیوانات ہی کی ایک بڑی ہوئی شکل ہے. جس کی جسمانی زندگی دیکھی ہے تو وہ بالکل حیوانات ہی کی طرح ہے. کسی قسم کی مشینری، وہی کبھی قوانین، اسی کے مطابق یہ چلتا ہے. ایک فرق ہے نا جو قرآن نے بتایا کہ انسان کو اس کی ایک پرسنالٹی، ایک ذات دی گئی ہے. حیوانات میں یہ چیز نہیں ہے. یہی وہ شے ہے کہ جس سے یہ صاحب اختیار و ارادہ بنتا ہے. یہی شرط انسانیت ہے. اب انسانی ذات کی کچھ بنیادی خصوصیات ہوتی ہیں. انہیں قرآن نے کس طرح سے بیان کیا؟ کہا یہ کہ خدا کی بھی ایک ذات، ذات خداوندی ہم کہتے ہیں، خدا کی ذات. جیسا میں نے کہا ہے کہ ذات یا پرسنالٹی کے کچھ بیسک کریکٹرسٹک یا بنیادی خصوصیات ہوتی ہیں. قرآن کہتا ہے کہ ذات جہاں بھی ہوگی اس کی وہی خصوصیات ہوگی. خدا کے متعلق صرف یہ ہے کہ وہ مکمل ترین ذات ہے، اس لیے اس میں وہ خصوصیات اپنی انتہا تک پہنچی ہوئی ہے. انسان کو جو وہ ذات دی گئی ہے تو حدود بشریت کے اندر وہ خصوصیات خود انسان کے اندر موجود ہے. یہ تو ایک چھوٹے سے منیچر فارم میں، چھوٹے سے پیمانے کے اوپر خدا ہے اس کائنات میں. قرآن میں جن چیزوں کو صفات خداوندی کہا گیا ہے وہ ذات کی صفات ہے. خدا کے اندر پرفیکشن تک پہنچی ہوئی، تکمیل تک پہنچی ہوئی، انسان کے اندر حد بشریت کے اندر معدوم، لیکن وہی خصوصیات. قرآن کریم نے اس سورہ اخلاص میں خدا کی ذات کی بنیادی خصوصیات تین یا چار گنائی ہیں. ایک تو یہ کہ خدا کا تصور صحیح آ جائے، دوسرے یہ انسان کو خود معلوم ہو جائے کہ میری ذات اس وقت نشو و نما یافتہ سمجھی جائے گی جب میرے اندر بھی یہ خصوصیات پیدا ہو جائیں گی. اور پہلی خصوصیت ہے قل ھو اللہ احد. ہمارے یہاں تو ترجمہ اس کا یہی کیا جاتا تھا قل کہہ دے اللہ ایک ہے. بات ایک سے نہیں ہوتی. عربی زبان میں واحد کے لیے بھی ایک آتا ہے، یہ احد ہے، بڑا فرق ہوتا ہے.
सैकड़ों इंसानों में से एक इंसान आपके सामने आए तो वाहिद हो जाता है। एक इंसान आया, उन दासादियों में से एक आया हमारे सामने, लेकिन अहदियत के माने एक होना ही नहीं होता। अंग्रेजी जुबान में जिसको यूनिक कहते हैं, आमतौर पे उसे यगाना कहते हैं हमारे यहाँ, लेकिन यूनिक एक और चीज है। यूनिक वो होता है कि अपने अंदर जो कुछ वो है कोई और वैसा न हो, उसकी इंफरादियत इसके अंदर होती है, इंडिविजुअलिटी उसकी इसके अंदर होती है। ये कहा कि वो यूनिक है, यगाना है, इंफरादियत की बात यूं समझ में आ सकती है, हर इंसान जिसे अपने आप को वो मैं कहता है, उसकी मैं वो जगाना होती है। मेरे एहसास, मेरे अंदर की कैफियत किसी दूसरे की नहीं होती, कोई दूसरा इनको बांट नहीं सकता, कोई इसमें शामिल नहीं हो सकता। हत्या के मेरा दर्द मेरा दर्द होता है, कोई दूसरा उसको महसूस नहीं कर सकता। हमदर्दी तो उससे कर सकते हैं, मेरे तासुरात मेरे होते हैं, इसे इंफरादियत कहा जाता है, इंडिविजुअलिटी कहा जाता है। और यही इंडिविजुअलिटी है कि जिससे ये सारा कानून मकाफात अमल इसके ऊपर चलता है, मेरे हर अमल का नतीजा मुझे भुगतना होगा, कोई दूसरा इसमें शरीक नहीं हो सकता। इसे कहते हैं यूनिक होना, इंडिविजुअल होना, इनफरादियत लिए हुए होना। कुरान की ये कैफियत है कि वो एक इनफरादियत लिए हुए है, यूनिक है, कोई उससे ऐसा नहीं। ये तो अपराध की इनफरादियत है। और जब कोई कौम खुदा की इस सिफत को अपने अंदर मुनाकिस कर ले तो वो खुद दुनिया के अंदर एक यूनिक कौम हो जाती है। और ये हकीकत है बिरादरान अजीज, कि जिस तरह से एक मर्द मोमिन इंसानों के अंदर यूनिक होता है, मोमिनीन पर मुश्तमिल जमात में होती है, वो अकवाम के अंदर यूनिक होती है। तारीख में बड़ी बड़ी बुलंद तहजीबें भी आपको नजर आएगी, बड़ी बड़ी वसी सल्तनतें भी आपको नजर आएगी, लेकिन हमसे नहीं गैर मुस्लिमों से पूछो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हुजूर के रुफका की जो जमात पैदा हुई थी, गैर मुस्लिम हिस्टोरियन भी जब वहाँ आते हैं वो कहते हैं कि इस जमात की मिसाल तारीख में नहीं मिलती। ये है कुल हो अल्लाह हो अहद मानने वालों की, मानने वाली जमात की खसूसियत, कि उस जैसी जमात मिल है तो कुल तारीख में कहीं नहीं मिलती। कुल हो अल्लाह हो अहद, अल्लाह सुस्तमत, जात की दूसरी बुनियादी खसूसियत हमदियत है उसकी। ये है वो समझ जिसका तर्जमा वो बेदरवा किया जाता है, बेने आज समदीयत एक ऐसी मोहतम चटान जो अपनी हिफाजत के लिए किसी की मोहताज न हो, लेकिन जब चारों तरफ से सैलाब आ जाए तो हर शख्स उसके ऊपर जाके महसूस हो जाए, उसको समदीयत है। खुद अपनी हिफाजत के लिए किसी की मोहताज न, अपने पांव पर जम के खड़ी हुई, हवाज़े से ज़माना की मुतलातम लहरें आए, सर टकरा कर पाश पाश होकर वापस चली जाए, इसका कुछ न बिगाड़ सके। और जब किसी को कहीं बना न मिल सके तो ये उसको बना दे रहे।
हम अभी अजीज वाले मन जब किसी फर्द के अंदर खुदा की ये सबक होना तक हो सोचिए तो सही कितनी बड़ी हुर्रियत और आजादी उसके अंदर आ जाएगी। अपने लिए किसी का मोहताज ना हो और हर मोहताज के लिए भी आसरा बन जाए। और जब दुनिया में कोई कौम इस किस्म की वजूद में आ जाए तो फिर हवादिस ज़माना के तनातुम में डूबने वाले इंसानों के लिए ये चट्टान जो कुछ करेगी आप समझ सकते हैं। रीजा ने माना अल्लाह समझ उसकी कैफियत ये लम यदि लम यू लम बड़ी बुनियादी हकीकत इसके अंदर में आई। हवानात तक अफजाय के नस्ल का सिलसिला तौलीद के जरिए होता है, बायोलॉजिकल रिप्रोडक्शन जैसे बेटा पैदा होता है जैसे जानवर के बच्चा पैदा होता है इसे तौलीद कहते हैं। रिप्रोडक्शन तो लाइफ की बेसिक इंस्टिंक्ट में से है, जिंदगी जहां भी है वो अपने जैसा पैदा करना चाहती है, इसी से ये कायनात का सिलसिला आगे बढ़ता है। इंसानी जिंदगी के अंदर भी नस्लें इंसानी की अफजाइश तौलीद के सिलसिले से होती है। बाप के बाद बेटा पैदा होता है, इसमें इंसान और हैवान मुश्तरक है, कोई चीज ये वजह करके इंसानियत नहीं है। लेकिन खुदा के मुतल्लिक कहा यह गया कि वो न कोई सिलसिला तौलीद की तख्लीक है न उसके बाद जिसके साथ उसको कुछ ताल्लुक होता है वो सिलसिला तौलीद का ताल्लुक होता है। इंसानी जात इस तरह से नहीं पैदा हुई हुई जिस तरह इंसानी जिस्म पैदा हुआ है। इंसानी जिस्म सिलसिला तौलीद की वजह से पैदा हुआ है। जात या पर्सनैलिटी तौलीद के साथ नहीं आती, अगर ये आती तो हर हैवानात हर हैवान के अंदर होती। ये खालिस इंसानी जज्बा है, तौलीद में ये चीज नहीं आती। इसीलिए खुदा ने इसको तौलीद के सिलसिले को जिस्म इंसानी तक लाने के बाद फिर ये कहा कि नफा का भी है मेजू होना, हमने अपनी तवानाई का एक शिमा इंसान को दे दिया, ये तौलीद के जरिए से नहीं हो सकता था। ये बेनियाज हो गई तौलीद के सिलसिले। खुदा ने अपने आप को खालिक कहा, तखलीक जो है वो क्रिएशन है, तौलीद रिप्रोडक्शन है। रिप्रोडक्शन हर हैवान कर सकता है, तकलीफ कोई हैवान नहीं कर सकता। ये खालिफत इंसान के लिए या ऊपर खुदा के लिए या नीचे इंसान, इसीलिए खुदा ने अपने आप को अहसनुल खालिकीन कहा है कि खालिफ तुम भी हो, तुम्हें होना चाहिए। हमारी तकलीफ हसीन तरीन होती है, तुम्हारी जरा नीचे के दर्जे की होती है। इंसान और हैवान में अजीजा ने मन फर्क यहाँ शुरू होता है कि अगर ये भी अपनी जिंदगी का मकसद तौलीद ही रखता है, बच्चे पैदा किए उनकी परवरिश की ब्याह हुआ कर गए सारे सामानी चीज है, अगर तखलीक नहीं ये करता इंसान के दर्जे के ऊपर नहीं पहुंचता। हर के ऊरा कुवते तखलीक ने निज ला जुज का फिरो जिंदगी क्रिएशन इस कायनात का हुक्म समर्पण ही क्रिएशन से है।
क्रिएटिव फैकल्टी, क्रिएटिव आर्ट, ये है इंसानियत का शर्त। नमयन इज नम यूजर, ये है नामी तवीज का सिलसिला। ठीक है, लाश नस्ल इंसानी के लिए सिर्फ ये जरूरी है, वजह सिर्फ इंसानियत नहीं है। सिर्फ इंसानियत तो ये है कि तुमने क्रिएट क्या किया, सोचिए तो सही। जो कौम तकलीफ के बंदरों में जकड़ी हुई चली आ रही हो, उसमें तकलीफ का तसव्वुर ही पैदा नहीं हो सकता। तकलीफ तो नई चीज पैदा करने को कहता, जिस कौम के अंदर इनोवेशन हराम करार दी जाए, जिस कौम में हर खुतबे के अंदर ऐलान किया जाए तुम बेटा तुम लाल, हर नई चीज गुमराही है, उसमें तकलीफ कैसे आ सकती है। तकलीफ हैवानात में होती है, जिस किस्म की बकरी पहले दिन थी आज उसी किस्म की बकरी पैदा हो रही है। हर बकरी अपनी माँ या बाप की तरह होती है, मुकल्लम होती है। वो घास जाती है ये भी घास जाती, वो म्यावे करती ये भी वही कर। लेकिन जहां तकलीफ होती है वहां तो हर आम उससे एक कार्य नादर आता है वजूद में। और यही वजह है जो इकबाल ने कहा था कि गरज दस्ते तो कारे नादिर आए, गुनाहे हम अगर बाकी तवाब है। कोई तकनीकी कारनामा जिंदगी के अंदर कर जाए, बोला की शरीयत अगर उसको गुनाह भी कहती है तो मत घबरा, सवाब है ये। और उसके बाद अजीजा ने मान लम जलिद व लम यूदर, खुदा का हमारे साथ ताल्लुक तौलीदी ताल्लुक नहीं है। हमारे ताल्लुक जितने सारे तहरीर के साथ गिरे हुए होते हैं, वो कहता इससे ऊंचे हो जाओ। अपने बच्चे को तो बकरी भी पालती है, तुम भी अगर इसी दायरे में गिरे रहे तो ये मेरा बेटा, खुदा की सिफत तुम में नहीं आई, हैवानी सिफत आई। हमारे सारे ताल्लुकात तौहीद से होते हैं, उससे आगे हम जाते ही नहीं। और आगे बढ़े तो कुरान करीम ने ये जो रेस का तस्वर, नस्ल का तस्वर है इंसानों के अंदर, उसको काट के रख दिया। नस्ल का तस्वर खालिस तौहीद के ऊपर होता है, एक नस्ल का एक रेस का होना है, तौहीद है ना। ये कहता है इससे ऊंचे हो जाओ। दुनिया की कौमियतें जो बनती थी रेस और कबीले और खानदान की बुनियाद से बनती थी, तौहीद था। उसने कहा गलत है, ईमान की बुनियादों के ऊपर एक नई कौम बनाओ, ये तकनीकी चीज है, आइडियोलॉजी के बेसिस के ऊपर कौम बनाओ। इसलिए कि खुदा का तुम्हारे साथ ताल्लुक तौहीद का नहीं है, तुम उसके जने हुए बेटे नहीं हो। लेकिन इसके बावजूद रुबूबियत आलमीनी उसने अपने लिए रखी हुई है, वो कहता है तुम भी इस रुबूबियत को यूं लो, अपने ही बेटों को पालना तो हर हैवान कर लेता है, दुनिया के बेटों को अपने जैसा समझो और उनको पालो। ये है खुदा की सिफत तौहीद। कितना कुछ कहेगा, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुन लहू कुफुवन अहद। बस मुख्तसर यूं समझो, कुफु साथ से हम जाते, किसी शय में किसी की नजीर या मिसल होना, नए सब कमिसले ही शायद कुरान ने कहा। कोई भी तसव्वुर तुम अगर करो तो ये तो ठीक है, खुदा की किसी सिफत का परताव तो वो हो सकता है, लेकिन खुदा उससे बड़ा ऊंचा होगा, नजीर नहीं उसकी होगी, मकील नहीं उसका होगा।
वो तो सारी कायनात में ऐसा हुआ, उसके मानने वाला अब्द मोमिन उसके अंदर भी ये खसूसियात होनी चाहिए कि जो खसूसियत इसमें किसी दूसरे में नजर नहीं आती, और फिर इन अफराद का मुश्तमिल जो कौम हो उस कौम की कैफियत ये हो कि बे मस्जिद मिसाल बे नजीर कौम दुनिया के अंदर भी होनी चाहिए। कहा इनसे कहो कि ये है वो खुदा जिस पर तसव्वुर ने हमें ये सारा कुछ अदा कर दिया जिसको तुम आज देख रहे हो। ईमान अजीजा ने मन यूं चार कलमे दोहरा देने का नाम नहीं, ईमान नाम है कानून की मोहकमियत पर कन्विक्शन का। जब किसी साइंटिस्ट को ये कन्विक्शन हासिल हो जाए कि ये कानून ऐसा करेगा, फिर उसके लिए वो जान जोखों में डाल देता है तजुर्बे करते करते, किसी मकान पे रुकता नहीं है जब तक कि वो कामयाबी तक उसको नहीं पहुंचा देता। वो चाहता है सूरत में जब उसको यकीन हो, और अगर ये यकीन ही ना हो उसको एक दफा नाकामी होती है तो छोड़ देता है कि नहीं साहब इसमें है ही नहीं ये चलाइए। यकीन जब होता है कानून पे, नाकामी के बाद वो सोचता ये है कि ये मेरी किसी तकदीर में खामी रह गई थी जिसलिए ये नतीजा पैदा नहीं हुआ, वरना कानून ने तो नतीजा पैदा कर देना था। इसे कहते हैं ईमान। इस किस्म के खुदा पर ईमान ने कहा कि इनसे कह दो कि हमारी इन कामयाबियों और कामरानियों का राज ये है कि हम इस किस्म के खुदा के ऊपर ईमान लाए हुए हैं। अहदियत का खुदा, समहियत का खुदा, तौहीद से बुलंद बाला रब العالمین, वो बेमिसल बे नजीर खुदा, उसके मानने वाली कौम के अंदर इस किस्म की खसूसियात का परतो होना चाहिए। तुम जो हमें ऐसा देख रहे हो तो इसलिए देख रहे हो कि हम उस आईने के अक्स हैं, जो भी ये अपने अंदर बात पैदा करेगा उसकी यही कैफियत पैदा हो जाएगी। कहा देखना खालिस मादी असबाब के ऊपर न कहीं रह जाना। मादी असबाब तो लेबोरेटरी में सारे मौजूद होते हैं, अगर वो साइंटिस्ट के पास लौट रही होता है तो मादी असबाब कुछ नहीं किया करते। कहा ये यकीन एक कामिल है जिसके इसकी वजह से हमें ये सारा कुछ हासिल हुआ है। अब यहाँ पहुंचने के बाद उम्मत मुसलमान मुनफरद हो गई बाकी अगवान आलम से कि इनकी कामयाबियों कामरानियों की बुनियाद इस ईमान खुदाबंदी के ऊपर है, और खुदा पर ये ईमान भी मुनफरद हो गया मजाहर की दुनिया से। वहां खुदा का तसव्वुर कुछ और होता है, यहाँ खुदा का तसव्वुर कुछ और दिया गया। अजीजा ने मन फतह और नुसरत आ गई, निजाम मुतशक्किल हो गया, मुखालफतों और अदालतों का खात्मा हो गया, बुनियाद बता दी कि कौन सी तुम्हारे यहाँ की थी। ये सब कुछ होने के बाद एक और मरहला आ गया है खर्चा, जिस दिन डॉक्टर साहब ये बता देते हैं कि लो भाई अब बिल्कुल बीमारी चली गई तुम्हारी, तुम्हें बिल्कुल शफा हो गई, उसके बाद कुछ और भी साथ कहा करते। कहा ये कहते हैं कि याद रखो आइंदा तुमने ये चीजें नहीं खानी, तुमने ये कुछ नहीं करना। ये होती है ना आखिरी चीज, अब ये दो आखिरी सूरतें आ गई कि अब इस बीमार खाने से बीमार शफा पाने के बाद जा रहा है, और उसे आखिरी वक्त में ये तबीब मुशफ कह रहा है कि सुनो ये सब कुछ तुम्हें हासिल हो गया, अब इसके बाद कुछ प्रिकॉशनरी मेजर्स आगे देने हैं तुमने, हिफाज की तदाबीर अख्तियार करनी है ताकि ये निजाम टूट ना जाए, मुस्तहकम रहे, आगे बढ़े। आप देखते हैं अजीजा इमान प्रोग्राम में आखिरी कड़ी का, ये आखिरी कड़ी का देना किस कदर तकलीफ से पहुंचा देता है प्रोग्राम को। यहाँ तक खत्म हो गई थी बात, कामयाबी आसन हो चुकी थी, निजाम में तकम हो गया था, उसकी बुनियाद बता दी गई थी, लेकिन जरूरत समझी गई कि नहीं मोहतात रहना इन चीजों से ये भी बताया जाए, और पैगाम के मुकम्मल होने की दलील ही ये हो सकती है कि वो उस वक्त वक्ती शफा न दे, आइंदा के लिए सियासी तदाबीर भी बताए। सुन सिर सुन आऊ जो गरब बिन फल,
क्या होगा? आऊ बड़ा अजीब लग जाए दीवा ने मन। ये मुर्गी के नए नए बच्चे उसके साथ वो चुपके चुपते हैं, यूं ही कहीं चील का साया जमीन पे पड़े आप देखते हैं कि वो भाग के किस तरह मुर्गी के नीचे आ जाते हैं। हर जानवर पर नौ पैदा बच्चा जरा कहीं खतरे की आवाज आए भाग के नौ के साथ चिमट जाता है, उधर से मां भी दौड़ के उसको अपने नीचे ले लेती। नौजा ईदा बच्चे का इस तरह से खतरे के वक्त में अपनी मां की आगोश में सिमट के आ जाना इसे आउट है। ये है ताउद जिसे कहते कितनी बड़ी चीज है। तो याद रखो दुनिया में बड़ी बड़ी जमातें तुम्हारी मुखालिफीन की पैदा होगी, तुमने ऐसा इंकलाब बरपा किया है जिसमें तुम बड़े बड़े सरमायादारों का मजबूत पेशवाइयों का बड़ी बड़ी हुकूमतों का खात्मा करके रख दिया। तुम्हारे निजाम को रोक पहुंचाने के लिए चारों तरफ से यूरिशें होंगी। क्या करना जब यूरिश हो, जब कहीं खतरे नजर आए तो क्या करना? एक नौजाइदा बच्चा जो कुछ करता है ना उसकी तो थले आ जाए। यूं ही खतरा तुम्हें नजर आए खुदा के कवानीन की तरफ भाग के आ जाना, लपक के आ जाना। ये है ताज्जुब जो अल्लाह ने माना। जो हमारे यहाँ एक तरफ तो ये रस्म हुई कि कुरान की तलावत से पहले आऊज बिल्लाह मिन शैतान रजीम, कुछ पता नहीं क्या कर रहा है। तर्जमा मैं तना मांगता हूँ, तना मांगना ए बाबा मैं तना मांगता हूँ, आऊंगा ना तना मांगना, यानी उसकी अजमत की कुवत का इतराफ हो रहा है। तना मांगना, यहाँ तक तो ये सिर्फ ये रस्म, और आगे ये नज़्म तावीज़ यहाँ से निकला हुआ है ना। ठीक है, लेके गले में डाल दीजिए, मकान के बाहर गिर धो के ठोक दीजिए। ये तारीफ है, ये यहीं से लग रहा है आऊंगा से। आप देखते हैं कि अभी के थोड़ा साथ लेके होंगे कुल आऊजो गर्भ दिल फल किस रब के कानून की तरफ आते हैं। सुन रबिल फलक, आपने जहां भी कोई मकान वो सीधा हो जाए उसको आपने फिर से मुहकम मुस्तहकम बनाना हो तो आप उस इमारत को गिराते हैं, उसकी बुनियादों तक को फेर देते हैं। ये तकरीब होती है बजाहर, तकरीब नहीं होती। ये उस तमीर के लिए जरूरी है कि ऐसा किया जाए। हर बनाए सोना का दाना बुलंद, अव्वल आ बुनियाद रहा दीना बुलंद। जमीन में दाना बीज की तरह जब आप बो देते हैं चार दिन के बाद देखिए तो वो दाना की शक्ल में होता ही फट गया होता है। आप उसके बाद कह देंगे कि हाँ है, ये तो गया है गया। बिल्डिंग पे जो गिरा रहा है उसके मतलब ये कहेंगे कि आप ये तो बह रहा है, कहा नहीं। अगर ये कायदे और कानून के मुताबिक ये हो रहा है तो इस बीज का फटना, इस लगान का जो फैना है, ये तकरीब एक तामीर के लिए हो रही है। हमें कहते हैं इस किस्म का किसी चीज को फाड़ने की उसमें से एक जिंदगी नहीं निकल आए। कुल आऊज बिरब्बिल फलक, फलाह में आ जाओ फौरन। उस नशोनुमा देने वाले के कवानी में मौसम थी कि जिसके यहाँ
जिसे बज़ाहिर तहरीर कहा जाता है वो एक नई तहरीर के लिए होती है। ये जो तुमने इन सतनकों को, इन तहजीबों को गिराया है, मिटाया है, इनके दिल में जज्बा इंतकाम आ रहा है, ये समझते हैं कि हमारे यहाँ इन्होंने आके डिस्ट्रक्शन की है, इन्हें पता नहीं है कि ये तकरीब तो एक नई तामीर के लिए है। इन्हें मालूम नहीं कि ये क्या से क्या बना देगी ये नई तामीर जो है। ये है वो खुदा के क्या से क्या बना देगी ये नई तामीर जो है। ये है वो खुदा जिसकी सलाह में आओ, जिसकी हिफाजत में आओ, वो खुदा की जिसकी दस्तखत, जिसकी तकरीर के अंदर भी तामीर मुजमर होती है। इन चीजों से आओ सलाह में, उसकी हिफाजत में, उसके तालीम की हिफाजत तलाश करो। किन चीजों से? अजीब और गरीब चीजें आ रही है बराबरा ने अभी अजीबा ने मान जाकर मैंने पहले भी कहा था, आखिरी दर्द है। आज मुझे आज वक्त की पाबंदी से इजाजत दे दी है, क्या पता है फिर ये मौका आए या ना आए। आखिरी सूर पे है, मुझे तस्वीर से जानकारी लेने दीजिए, इजाजत है आपको। बंद करिए, किस चीज से हिफाजत में आना चाहते हैं? सर माँ फल जो लफ्जा अजीजा ने मन फलसफा का तालब इलम जानता है कि सबसे ज्यादा जिन्हें इंसानी को जिस चीज ने पे के काब में रखा वो खैर और शर का मसला है, गुड और ईविल का सवाल है। वो अजिकमा एक जो बताया जाता है बहुत पुराना अंडरस्टैंडिंग का, और वो ये है वल्फे में कि अगर शर या ईविल दुनिया में खुदा की मर्जी के मुताबिक है तो खुदा खैर नहीं हो सकता, शर के गेट दिया है उसे, और अगर उसकी मर्जी के खिलाफ मौजूद है तो साधु मतलब नहीं हो सकता, कैसे बता नहीं सकता। क्या बताओ आप हैरान होंगे, मैं समझता हूँ सबसे पहले बिल इसे जानते हैं, अलमारियों की अलमारी और कोठों कोठे भरे हुए हैं किताबों के इस इशू के ऊपर लिखे हुए, दो लफ्जों में कुरान ने सारा मसला हल करके रख दिया। उसने कहा है मीन सर्वे मा फल, जो कोई तकलीफ है खुदाबंदी है ये इंटिजिकली अपनी जात के अंदर ना खैर है ना शर है, उनका इस्तेमाल है भी उन्हें खैर सारे खैर बना देता है। जहर के दो खतरे मरने वाले में नई जिंदगी पैदा कर देते हैं, इसके बाद के साथ किसी के 50 खतरे जिंदगी को खत्म कर देते हैं। पानी जैसी जो मुद्दे हयात की एक दो गिलास पीजिए तो आपको जिंदगी देती है, इसी पानी में डूबते मर जाता है आदमी। हरारत बरेली के ऊपर दारो लगा रहा है हमारा, लेकिन जिस दिन जो 98 से ऊपर पहुंच जाती है उस दिन बुखार देते हैं उसे। सुबह से शाम तक इस आग से इतने अजीब और गरीब हम काम देते हैं, उसी आग में जब उंगली पड़ जाए तो उसको वो जला के रख देती है। आग, टंकिया, पानी अपनी जात में न खैर है न शर है, इन्हें जिस तरह से आप इस्तेमाल करते हैं उसके मुताबिक इनका नतीजा खैर और शर होता है।
मीन सर्व माँ फलक, कि जो कुछ तूने कायनात में पैदा किया है हमें इससे बचा के हम उसे इस तरह इस्तेमाल करें कि उसका नतीजा सर पैदा हो जाए। अब संस्कृत मिली है, हुकूमत मिली है, दौलत की परावानियां आई है, ये सब कुछ आया है ना, ये चीजें बड़ी जरूरी है किसानी जिंदगी तमद्दन तहवील के लिए। लेकिन यही तरह पानी है जहाँ आगे डूबती है उनको, ये सब कुछ मिलने के बाद ये कहा कि अब हमें इसके महसूस रखना कि हम इनको इस तरह से इस्तेमाल करें कि इसको सर का पहलू पैदा हो। और वो बात बड़ी आसान है, उसके कवानीन के मुताबिक इस्तेमाल कीजिए और ही खैर, उसकी खिलाफ वर्जी करके इस्तेमाल कीजिए और कैसा है। तो ये जो है ताबूत हिफाजत में रखना, जो कुछ पैदा किया है उसके सबसे पहलू से इस्तेमाल ये है कि हम जो कुछ भी हमें ये हासिल हो रहा है या हासिल हो उसे तेरे कानून के मुताबिक रखते हैं, ताकि ये खारजी का पहलू हमारे सामने है। ताबूत कहते हैं वो किस चीज से कायनात के इस्तेमाल के गलत तरीके से जिसका नतीजा सर पैदा हो जाए। आप देखते हैं फारसी तदाबीर बरादरा ने अभी क्या क्या है, यहाँ कहीं तुम्हें कोई चीज ढानी पड़े इसलिए ढाओ के उससे बेहतर तामीर करके दो, जो कुछ हासिल है उसे इस्तेमाल इस तरह करो खुदा के कानून के मुताबिक के नतायज खैर बरामद हो। ये तो हुआ जो कुछ हासिल हुआ है उसकी फरावानियों में कहीं तुम जाकर अपराध की तरफ जाकर उनकी फरावानियों को खर्च न कर दे, जैसा पानी ज्यादा पी लेना आदमी मर जाता है, दूसरी तफरीफ भी तो होती है दूसरी तरफ कि इन अशिया का न होना भी तो इंसान के लिए तबाही का मूजिब होता है। जहाँ पानी की परावानी से ज्यादा पी जाने से मर जाता है वहाँ पानी ना होने से भी तो आदमी मरता है। मीन सर रात में तेल इजा वक्त दूसरा पहलू सर का जो अजीबा में बन और पीजिएगा कहाँ ले जाता है कुरान, इन अशिया की फरावानी की तरफ ले जाता है तो कहा वहाँ भी वो सर का पहलू ज्यादा पहले याद रखो गौरत की फरावानी के लिए, दूसरी तरफ सर्व भाषा को उठा रहा कर ये वो है वो करने आंखों के सामने दुनिया अंधेर हो जाती है, कब हो जाती है जिन चीजों पर इंसान की परवरिश और नशो नमा का दारो मदार है जब वो ना हो उधर अपराध के साथ होना था, इधर उनका नाबूद हो जाना उनका राज हो जाना है, कहा दूसरी तरफ ये भी तकलीफ न पैदा हो जाए कि तमाम नशो नमा के नाबूद हो जाने से जो अंधेर छा जाता है आंखों के सामने इंसान के वो सर जो है वो भी ना कहीं आने का हमारे दानों की अपराध हो उसमें बदबस्ती न पैदा हो, यूं मोहताजी में कहीं पैदा हो जाए तो सामान्य नस्लो नमाज को नाबूद हो जाने को दुनिया अंधेर हो जाए हमारे साथ, ऐसा भी ना हो जाए। हमारे पहले बार के अंदर तबाही आई परावानी से और उसके बाद सारी तबाही हमारी आई हुई है इस चीज को तो सामान्य नस्लो नमाज को भी हम लोग पैद हो चुके हुए हैं और करते जाइएगा जिन जिन चीजों से उसने कहा था प्रिकॉशनल मेजर जो बताया था कि मोहतात रहना किस तरह एक एक करके आ गया उसके बाद हमारे हैं उसको तो पहले से दारू कर दिया गया था कहीं ऐसे न कर देना। आगे नमून सर नक्शा था तो फिर फोटो देखता हूँ, याद रखो
इस किस्म के मुनाफे कहा जाया करते हैं जमातों के अंदर, कि जो ही तुमने किसी मोहकम चीज का इरादा किया, तय किया, फैसला किया, डिटर्मिनेशन किया, रिजॉल्व किया कि ये करना है, वो आकर किसी न किसी तरह से ऐसी चूक मारते हैं तो तुम्हारा इरादा मुतवजन हो गया, तुम्हें उसको बचना। ये बाहर वाले नहीं होते, ये अंदर वाले होते। तुम्हारे अजाम की मोहकम दिन है जो है, उनको धीमा करने के लिए ऐसी दिमागें तुम्हारे अंदर पैदा हो जाएंगी जो इस किस्म की फूक मारेगी। आप देखते होंगे पिछले शास्त्रों के लिए क्या चीजें कही गई, बस वो फूक मार देगा। और आप जानते हो कि जब अगले सुनील दिन से उसमें ही सबको सुबह पैदा हो जाए, उसमें ही कमजोरी वाकया हो जाए, उसके बाद तो आप एक कदम भी आगे नहीं उठा सकते। चाहता जो जमात के अंदर से उनको बहतात रहना, और जमात के बाहर एक और चीज सूरतों की हुआ करती है, कमल कर रहे हाथ ही नहीं खुदा हसन अजीब चीज, ये हसन होता है। दरख्तों की किसी टहनी को तनों को इस तरह से तीन देना तो वो फिलकर न उसको काम कर रहा है न तुम्हारे काम कर रहा है। जो कुछ किसी के पास है वो मुझे मिले या ना मिले, किसके पास ना रहे। रक्त तो ये होता है कि जो उसके पास है वो मुझे भी मिले, और वो हसन जो होता है तो मुझे ना मिल सकता, लेकिन इसके पास न रहे। सबसे बड़ी तबाही जो आई है उनमें तो मुसलमान के बराबरान होगी, वो इस चीज से आई है। पर तीन में जाऊंगा तो मुझे लंबी तारीख में गुजरना पड़ेगा। वो कौमें जो सदा सर इस्लाम में आई थी, जिनकी तहजीबों को, जिनको तमदनों को, जिनकी उदमतों को आपने प्रदान किया था, यही बादल की थी वो, उनकी जगह सही निजाम लाने के लिए उनके दिन में इंतजाम का जज्बा था आपके खिलाफ। अब उसके बाद मुसलमान तो वो हो गए, लेकिन उन्होंने सोचा उसके बाद वो कि ये निजाम जो ये इस्लाम जो है हम तो उसे नहीं लाएंगे, ऐसा कुछ करो तो उनके पास भी हो कुछ ना रहो, ये आपका मौजूदा इस्लाम इस तरह से बना था। वो है वो असर का जज्बा जिसने आपको तबाह किया था, तो तीन को रख दो उनको, तुम्हें पता था कि जिस चीज ने उनको गालिब किया है हमारे ऊपर, ये इनका ये निजाम है कुरानी, वो चाहते ये थे, ये नहीं उन्होंने रख किया कि जैसा निजाम इनका है हम भी उसको अपना लें। सुनो जज्बा उनको कायम था, मैदान जंग में जो शिकस्त पाई थी उन्होंने आकर दीन के मैदान में वो शिकस्त दी इनको, तो जिस चीज की बिना जो ये हमको उस तरह से गालिब आए हैं वो भी उनके पास बाकी न रहे। अजीब अनुमान कुरान सुना दिया, खुद इस कुरान को अपनाया नहीं, आपके पास निगरानी दिए। देखा एक लड़की असद ने कहा था बात से कर चीन को थोड़ा कर दिया, उसको भी किसी काम का नहीं, खुद को उन्होंने लेना ही नहीं था, आपके पास न रहे। कहा जो भी होगा बहुत मोहतात रहना, जब ये चीजें आए तो उसके लिए एक ही इलाज है कि कौन भाग कर कानून खुदाबंदी के किलों के अंदर हिफाजत में आ जाया करे, ज्यादा से ज्यादा इस कानून की और किताब किया करे। ये है तरीका इन तमाम तकरीबी कीमतों से बचने का, निजाम तुमने काम किया है मासूम जो उसी कीमत में रह सकेगा, तो तुम ये कुछ करो। और दूसरी खर्चा तरकीब या उठा की तरकीब जो बताई कि मैं रहा नहीं, उन आऊजों नरबुल्नाथ मरुतुल्नाथ इलाहिन्नाथ
सारे कुरान की कानून का नचोड़ बराबर मौजूद तीन आयतों के अंदर, सारा निजाम उसके अंदर। कौन से तीन गोशे हैं जहां इंसानियत को एक्सप्लॉयट किया जाता है? रोटी का गोशा, इकोनॉमिक सिस्टम जिसे कहते हैं, जो ही जो इंसानों के हाथों में आया, दूसरे इंसानों के ऊपर दुनिया बन हुई, अब जो उनसे जीता है करा लीजिए, मोहताजी का गुलाम होता है। पहला मसला रोटी का मसला, दूसरा मसला सियासी इकतदार का मसला। सियासी इकतदार हाथ में ले लीजिए, फिर कानून के जोर पर निकलवाइए, और तीसरी चीज नगदी रूहानियत का कैसे इस फरोड में बता दीजिए आराम को, और उसके बाद फिर जो भी दुआ कराइए। वो पहले दो से भी ज्यादा सख्त होता है संभव, और हुकूमत के खिलाफ तो फिर भी कभी कोई बगावत करता है। ये गुलामी की जंजीरों को इंसान के कंधों के नाकों को मुसम्मत होती है। गुराम रस्सी चढ़ा के भागना चाहता है, इनके यहाँ तकलीफ ये है कि अगर हमें साहब की निगाह बदल गया तो ये गिराता है, रोता है, माफी मांगता है कि और मुझे रामदा कर गारा कर दीजिएगा। इतनी मौसम जंजीरें और तीन ही गोशियों बराबर आने वाली जंजीरों के, रोटी के मसले में मोहताज किसी को करके रब बन जाए, सियासी इकतदार हासिल करके मनुष्य बन जाए, रूहानी इकतदार हासिल करके उला बन जाए, कहा ये तीनों के तीनों बातों दुनिया में कोई यार नहीं है, रब्बुन्नास मलिकुन्नास इलाहुन्नास सिर्फ होगा। क्यों अभी वालों मन हिम्मत के आगे सारी तालीम में नहीं, यही कुछ क्या पता चला आ रहा था ना कुरान। फिर अन्नास क्या है, उसको वही तो कुल बना दिया, मेरा तेरा इसका उसका उसका उनका इसका उनका नहीं, पूरी इंसानियत को हर किस्म की नौ गुलामी से आजादी बना दी। तीन आयतों ने कुरान करीम की बराबर आंखें, आयतों भी क्या है तीन गुणों को भावन दी, हर किस्म की गुलामी से नौ इंसानियत को छुड़ा दिया। रब उन्नास मरद उन्नास इला उन्नास बात खत्म हो गई, इला छोटी भी उसके हाथ, सियासी सदारा थी उसके हाथ में, रूहानियत की अलूहियत की कीमतें जितनी भी है वो भी उसके लिए। और जब वो नाचता हुआ तो कोई नाच में से ऐसा रहा होगा जिसके पास भी आ जाए, सीधी सी बात आप इंसानों में से तो कुर्बानी नहीं कर सकते थे, और इंसानों से उनको तो यार है ही यहाँ बदलू मामला खत्म कर दिया गया कराने की रक्त काट में रखी कराने के लिए। ये काम पैदा की थी, ये निजाम पैदा किया था, चीज के शर से जो पहली चीजों से उनसे भी ज्यादा एक एक टाइप आता है, मीन सर्विन वसवास के संवास, वसवास वसमता, ये होता है दबे पाओ इस तरह से किसी का आना कि आहत न हो पाए। जैसे शिकारी शिकार की तलाश में जाता है और कोशिश करता है कि आहत न आने पाए, उसके भी ये बच बोला जाता है। इस किस्म की कीमतें आएंगी कि मालूम ही नहीं तुम्हें होगा, आहत तक नहीं उनसे तुम कह सकते हो, करोगी क्या? यही एक जरा सी बात कान में डाली और फिर खन्नाक के माने होता है चुपके से बड़े पाँव वापस चल के पसीदा हो जाए,
वो कुवतों और आपकी सियासी कुवतें हैं, सियासी ताकतों की कुवतें हैं, पुरानी दुनिया की इस किस्म की कुवतें हैं। आयो तो शिकारियों की तरह आप देखिए लक्ष्य के इंतजाम में होते हैं ये सब शिकारी, कहाँ इसे प्याज से आते हैं कि कहीं खटका ना होने पाए, वरना तो शिकार घुस जाता है ना, ये खटका होने नहीं देते। और करते ये है कि कोई चीज जरा सी कान में फूटी और उसके बाद भी वापस चले जाते हो, वापस जाने के बाद छुप जाने को पता न चले। इन कुमतों को उतारे के जाना नवीन दिवस में तो ठीक सुदूर उन्नास, ये गलत किस्म की तालीम जो है ये है जिसकी तरफ ये चीज आ गई। आहत न होने पाए, शिकारी हो अपराध करना चाहे पता चले ना, और दिनों के अंदर एक चीज उतारता चला जाए, ये है किसी काम का निशाद तालीम बदल दीजिए, काम की काम बदल जाती है अभी वाले में। ये वो रसामत है जो सदूर नाथ के अंदर इस तरह उतारे जाते हैं कि शिकार को पता ही नहीं चलता कि मुझे पकड़ लिया उसने, इसकी हमको शिकायत में प्रतीजे पड़ता है लेकिन कि ऐसा इंतजाम कर रखा है मैंने। तो लोग के अंदर ये चीजें जो उतार के चले जाते हैं वहां इसके बच्चे ये सारे आपके यहाँ की तालीम जितनी भी मजबूत मिला रखी है आपके यहाँ हो रही है, ये सारी की सारी आपको कुरान से बजाना करने के लिए जितनी तालीम मगरब की तरफ से आपको आ रही है ये सारी सिर्फ इंसानियों से बजाना करने के लिए। ये है जो सुदूर नाथ के अंदर बतावित डाले जाते हैं, इन पर सबसे बड़ी पता ही ना चले कि किस वक्त टकरा गया, कौन कौन से ये करते हैं, मोनल दिल नाथ अपने हो परमर हो, खुद अपने हो कि तुम ये करेंगे, जिनसे तुम मानूस होते हो ये भी करेंगे कि जिनसे तुम मानूस नहीं होते हो बाहर के रहने वाले होते हैं, हमारे साथ तो हुआ ही नहीं। इस किस्म की गलत तालीम जिसने जिसने हमारी उम्मत हमारी मिल्लत कौम के नौजवानों को तीनों को तीनों को इन मसालों से इस तरह से भर दिया हुआ है अभी जाने मन, इन बेचारों को पता ही नहीं चलता कि हमें कहा लिए चले जा रहे हैं। गैरों ने भी शौक किया और अपने ने भी शौक किया, सारी तारीख हजार साल की आपकी किसी चीज पर होने रहने की बात है, तो याद रखो ये चीजें तुम्हें तबाह करेंगे अभी जाने मन। सूरह अन्नास कुरान करीम की आखिरी सूरत भी आज जहम देवी का आना खत्म हो गई, वो सिलसिला है बराज जो आज से 7 साल पहले जो संसद शुरू किया था, 7 साल के बाद अल्लाह की तौफीक से आप हजरात के इंतजाम इसको सुनने से आज इस कदम पे पहुंचा। मेरे जोन में था कि बर्फ की तकलीफ के बाद इस बर्फ से मुतल्लिक कुछ बातें आप अगर आपसे करूँ, लेकिन क्योंकि आप हजरात ने यह तय किया है कि इस बर्फ की तकलीफ की तकरीर आइंदा इतवार को मनाई जाए, इसलिए मैंने मुनासिब समझा कि जो कुछ मैंने आज इस वर्ष के खात्मे पर आप आजाद की खिदमत में गुजारिश करना था उसे उस तकरीब में अपने खिताब की शक्ल में आपके सामने पेश करूँ। सोचू हूँ तो मैं आइंदा इतवार को पेश करूँगा। अब आइए हम उस सिलसिलाए जर्नी की तकमील पर अपनी बड़ी आर्जियों को कुरान करीम के अल्फाज में दुआ की शक्ल में
बहादुर और अब्दुल इज्जत ये कहते हुए पेश करो रब्बना ला तुअख्ज़ना इन नसीना और अख्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अला अल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बिह वाफ़ु अन्ना वाग़फ़िर लना वारहमना अंत मौलाना फंसुरना अला अल-क़ौमिल काफ़िरीन रब्बना मा तुज़िग़ क़ुलूबना بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم والسلام عليكم برادران أمين الحمد لله على ذلك القرآن الكريم کے مسلسل درس کا جو سلسلہ सितंबर 1960 में 25वीं गुलबर्ग में खुद मेरे मकान पर शुरू हुआ था। आज बतौफीक एक भी 25 दिसंबर 1967 इतवार के दिन सुबह के वक्त बहुस्न खूबी तकमील तक पहुंचा। ये सब खुदा की तौफीक से था। मैं इस गोदाम से उसका शुक्रिया अदा करूं। जो आरवी दिन में थी वो दुआ की शक्ल में इसके पेश पर सामने आ गई। सलाम अलैकुम।